मशीन बनाई थी बहुत टाइम पहले, लाइक इतनी फास्ट वर्क करती है। लाइक अभी 1 घंटा हुआ है ये मशीन। लाइक ये इन्फिनेट फूड बना सकती है। इन्फिनेट मीनिंग कोल की भी जरूरत नहीं है। आप ऐसे खाते हो मटन लाइक माइनक्राफ्ट में, लाइक इससे आपने पकानी है कोल और आपको यूज करते हो। ये मिलियंस ने देखा लाइक मिलियंस नहीं, लाइक आपने यकीन नहीं है तो दिखा दिया था। ओल्ड है ये देखो, ये प्लांट हो रहा है। मैंने अभी रेस्टोरेंट बंद करा हुआ है। हाँ रेस्टोरेंट है ये मिलियंस ने देखा है। लाइक इसका बंद करा हुआ है। अब 1 घंटा हो गया मैंने इसके छोड़ दिया था। अब इसका क्या हाल है। हाँ ये इतना खतरनाक है किसने सोचा नहीं होगा। लाइक ये मिलियंस ने करता है। लाइक मिलियंस ने, लाइक ये बहुत अमेजिंग है। बड़ा अच्छा लगता है। इसका मिनट लगा देता हूँ। वहाँ तक कोई उगे नहीं, और ज़्यादा नहीं तो लग जाएंगे। मैंने बिल्डिंग में लगाई है। हमें से ये 2 होपर, लाइक ये सब होपर तो फालतू की है। लाइक मेरे बड़ा इतने ही हाँ ये वद्दा इतना देता है। खाना पकड़ ये जैसे आप आयरन माइन करते हो तो आप चेंज नहीं कर सकते हो उससे। लाइक मिलियन एक और आइडिया है। आप ना सिस्टम में बना सकते हो, उसका ख़त्म हो तो दूसरे ने हो जाए तो दूसरे ने ऐसे। अभी तो ये मैंने खाने के लिए करा है। आयरन भी डाल सकते हो तो पका के देता है। बेस्ट फूड सोर्सेज है, सबसे फास्टेस्ट चीज़ है। देखो एक देता है बस। मैं 1 घंटे ऐसे हुआ था तो मैंने खाना वाला तो मैंने अभी डाला है। थोड़ा टाइम हुआ है। ये मिलियंस मैं अभी आयरन भी करके दे दूँगा उसने। ये था रो आयरन रो आयरन। रो आयरन भी डाल के दिखा दें। रो आयरन मैंने डाला है। काम करना शुरू करेंगे ये जल्दी खत्म होगा। रो आयरन शुरू हो चुका है। जा रहा हूँ इतना डाला है ना मैंने, तो मैंने सोचा है पहले ये बहुत अच्छा है। सब काम नहीं करता है। इससे कैसे बनाता है ये ट्यूटोरियल मैं देने वाला हूँ। अभी बड़ा बना रहे हो
लगानी है, रुक लो पहले। चार अब यहाँ मेरा ऑब्जेक्टिव है, तो आपने अगला ब्लॉक करना है। लाइक पानी आए अगले, यहाँ 2 यहाँ आपने ये लगा देना है, साइन लगा देना है, बोर्ड लगा देना है, पानी की कमी नहीं है। साथ एक लिमिट भी रख देना, साथ आपका जल्दी उगरा नहीं है। एक ट्रिक सिखाता हूँ मैं, पहले मैं रेडस्टोन सेटअप मार देता हूँ। रेडस्टोन कहाँ है मेरी, पहली बात। हाँ ये एक मेरे पास रेडस्टोन है, पहले सेटअप मार देता हूँ मैं अभी। यहाँ गेम सेटिंग गेम के नीचे जाके जहाँ आपने ये मिलेगा, तो आप कोई भी नंबर डाल लेना है। लाइक ये नंबर ज़्यादा ऊपर था, ये देखो काम इतना तेज करना हो जाएगा। लाइक ये तो 1 घंटे साथ अपने वॉल्स की लंबी करनी पड़ेगी। लाइक ये काम करने में ये बहुत तेज चलता है। तो आज की वीडियो इतनी, तो